नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल डेली प्रोडक्ट रिव्यूज़ में। इस वीडियो में गोदरेज 30 लीटर क्यूब पर्सनल कूलिंग सॉल्यूशन की डिटेल्स दी गई है। नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप इस मिनी फ्रिज को खरीदी कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Please do share and subscribe.